जय श्री राम। श्री राम चालीसा एवं अर्थ सहित है। अब हम राम चालीसा पाठ करने का फायदा जानेंगे। श्री राम चालीसा का पाठ करने से सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। श्री राम चालीसा का पाठ करने से शत्रुओं का नाश होता है। श्री राम चालीसा के पाठ से घर परिवार में क्लेश से छुटकारा मिलता है। श्री राम चालीसा का पाठ करने से मान सम्मान में वृद्धि होती रहती है। दोहा। आदौ राम तपोवनादि गमन हत्वा मृगा कांचन, वैदेही हरण जटायु मरण सुग्रीव संभाषण, बाली निर्दलम समुद्र तरण लंकापुरी दहनम, पश्चद्रावन कुंभकर्ण हन ऐधि रामायण। अर्थ, श्री राम वनवास गए, वहां उन्होंने स्वर्ण मृग का वध किया। रावण ने सीता जी का हरण कर लिया, जटायु रावण के हाथों मारा गया। श्री राम और सुग्रीव की मित्रता हुई। श्री राम ने बाली का वध किया, समुद्र पार किया, लंका का दहन किया। इसके बाद रावण और कुंभकर्ण का वध किया। चौपाई। श्री रघुबीर भक्त हितकारी, सुनी लीजिए प्रभु अर्ज हमारी। निशि दिन ध्यान धरे जो कोई, ता सम भक्त और नहीं होई। अर्थ, हे रघुबीर भक्तों का कल्याण करने वाले हे भगवान श्री राम, हमारी प्रार्थना सुन लीजिए। हे प्रभु, जो दिन रात केवल आपका ध्यान धरता है अर्थात हर समय आपका स्मरण करता है, उसके समान दूसरा भक्त कोई नहीं है। चौपाई। ध्यान धरे शिवजी मन माही, ब्रह्मा इंद्र पार नहीं पाही। दूत तुम्हार वीर हनुमाना, जासु प्रभाव तिहु पुर जाना। अर्थ, भगवान शिव भी मन ही मन आपका ध्यान करते हैं। ब्रह्मा इंद्र आदि भी आपकी लीला को पूरी तरह नहीं जान सके। आपके दूत वीर हनुमान हैं, तीनों लोकों में जिनके प्रभाव को सब जानते हैं। चौपाई। जय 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 रघुनाथ कृपाला, सदा करो संतन प्रतिपाला। तो भुजदंड प्रचंड कृपाला, रावण मारी सुरन प्रतिपाला। अर्थ, हे कृपालु रघुनाथ सदा संतों का प्रतिपालक श्री राम, आपकी जय हो जय हो जय हो। हे प्रभु, आपकी भुजाओं में अपार शक्ति है, लेकिन इनसे हमेशा कल्याण हुआ है, अर्थात आपने हमेशा अपनी कृपा बरसाई है। हे देवताओं के प्रतिपालक भगवान श्री राम, आपने ही रावण जैसे दुष्ट को मारा। चौपाई। तुम अनाथ के नाथ गोसाई, दीनन के हो सदा सहाय। ब्रह्मादिक तब पार न पावे, सदा ईश तुम्हारो यश गावे। अर्थ, हे प्रभु हे स्वामी, जिसका कोई नहीं है उसका दामन आप ही थामते हैं, अर्थात आप ही उसके स्वामी हैं। आपने हमेशा दीन दुखियों का कल्याण किया है। ब्रह्मा आदि भी आपका पार नहीं पा सके, स्वयं ईश्वर भी आपकी कीर्ति का गुणगान करते हैं। चौपाई। चारयु भेद भरत है साखी, तुम भक्तन की लज्जा राखी। गुण गावत शारद मन माही, सुरपति ताको पार न पाही। अर्थ, आपने हमेशा अपने भक्तों का मान रखा है प्रभु, चारों वेद भी इसके साक्षी हैं। हे प्रभु, शारदे माँ भी मन ही मन आपका स्मरण करती हैं। देवराज इंद्र भी आपकी महिमा का पार न पा सके। चौपाई। नाम तुम्हार ले जो कोई, ता सम धन्य और नहीं होई। राम नाम है अपरंपारा, चारिहु वेदन जाहि पुकारा। अर्थ, जो भी आपका नाम लेता है उसके समान धन्य और कोई भी नहीं है। हे श्री राम, आपका नाम अपरंपार है, चारों वेदों ने पुकार पुकार कर इसका ही बखान किया है, अर्थात चारों वेद आपकी महिमा को अपरंपार मानते हैं। चौपाई। गणपति नाम तुम्हारो लीन हो, तिनको प्रथम पूज्य तुम कीन हो। शेष रटत नित नाम तुम्हारा, मही को भार शीश पर धारा। अर्थ, भगवान श्री गणेश ने भी आपके नाम का स्मरण किया, सबसे पहले उन्हें पूजनीय आपने ही बनाया। शेषनाग भी हमेशा आपके नाम का जाप करते हैं, जिससे वे पृथ्वी के भार को अपने सिर पर धारण करने में सक्षम हुए हैं। चौपाई। फूल समान रहत सो भारा, पावत को न तुम्हारो पारा। भरत नाम तुम्हारो ऊर्धारो, तासो कबहु न रंग में हारो। अर्थ, आपके स्मरण से बड़ा भार भी फूल के समान लगता है। हे प्रभु, आपका पार कोई नहीं पा सकता, अर्थात आपकी महिमा को कोई नहीं जान सकता। भरत ने आपका नाम अपने हृदय में धारण किया, इसलिए उसे युद्ध में कोई हरा नहीं सका। चौपाई। नाम शत्रुघ्न हृदय प्रकाशा,
सुमिरत होत शत्रु कर नाशा। लखन तुम्हारे आज्ञाकारी, सदा करत संतन रखवारी। अर्थ, शत्रुघ्न के हृदय में भी आपके नाम का प्रकाश था, इसलिए तो आपका स्मरण करते ही वे शत्रुओं का नाश कर देते थे। लक्ष्मण आपके आज्ञाकारी थे, जिन्होंने हमेशा संतों की रखवाली की सुरक्षा की। चौपाई, ताते रण जीते नहीं कोई, युद्ध जुरे यमहु किन होई। महालक्ष्मी धर अवतारा, सब विधि करत पाप को छारा। अर्थ, उनसे भी कोई युद्ध नहीं जीत सकता था, चाहे युद्ध में स्वयं यमराज क्यों न लड़ रहे हो। आपके साथ साथ मां महालक्ष्मी ने भी अवतार रूप लेकर हर विधि से पाप का नाश किया। चौपाई, सीता राम पुनीता गायो, भुवनेश्वरी प्रभाव दिखायो। घाट सो प्रकट भई सो आई, जाको देखत चंद्र ले जाए। अर्थ, इसीलिए सीता राम का पवित्र नाम गाया जाता है। माँ भुवनेश्वरी अपना प्रभाव दिखाती हैं। माता सीता ने जब अवतार लिया तो वे घट यानी घड़े से प्रकट हुई। इनका रूप इतना सुंदर था कि जिन्हें देखकर चंद्रमा भी शर्मा जाए। चौपाई, जो तुम्हारे नित पांव पलोटत, नवो निधि चरणन में लोटत। सिद्धि 18 मंगलकारी, सो तुम पर जावे बलिहारी। अर्थ, हे प्रभु, जो नित्य आपके चरणों को धोता है, 9 निधियां उसके चरणों में लौट लगाती हैं। उसके लिए 18 सिद्धियां मंगलकारी होती हैं, जो आप पर न्यौछावर हैं। चौपाई, और जो अनेक प्रभुताए, सो सीतापति तुम ही बनाए। इच्छा ते कोटिन संसारा, रचत न लागत पल की बारा। अर्थ, हे सीतापति भगवान श्री राम, अन्य जितने देवी देवता हैं, सब आपने ही बनाए हैं। आपकी इच्छा हो तो आपको करोड़ों संसारों की रचना करने में भी पल भर की देरी न लगे। चौपाई, जो तुम्हारे चरण अंचित लावे, ताकि मुक्ति अवसी हो जावे। सुनहु राम तुम तात हमारे, तुम ही भरत कुल पूज्य प्रचारे। अर्थ, जो आपके चरणों में ध्यान लगाता है उसकी मुक्ति अवश्य हो जाती है। हे श्री राम, सुन लीजिए, आप ही हमारे पिता हैं, आप ही भारतवर्ष में पूज्य हैं। चौपाई, तुम ही देव कुल देव हमारे, तुम गुरु देव प्राण के प्यारे। जो कुछ हो सो तुम ही राजा, जय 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 प्रभु राखो लाजा। अर्थ, हे देव, आप ही हमारे कुलदेव हैं। हे गुरुदेव, आप हमें प्राणों से प्यारे हैं। हे प्रभु श्री राम, हमारे जो कुछ भी हैं, सब आप ही हैं। हमारी लाज रखिए, आपकी जय हो प्रभु। चौपाई, राम आत्मा पोषण हारे, जय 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 दशरथ के प्यारे। जय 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 प्रभु ज्योति स्वरूपा, नरगुण ब्रहरी अखंड अनूपा। अर्थ, हे हमारी आत्मा का पोषण करने वाले दशरथ प्यारे भगवान श्री राम, आपकी जय हो। हे ज्योति स्वरूप प्रभु, आपकी जय हो। आप ही निर्गुण ईश्वर हैं, जो अद्वितीय है, अखंडित है। चौपाई, सत्य सत्य जय सत्यव्रत स्वामी, सत्य सनातन अंतर्यामी। सत्य भजन तुम्हारो जो गावे, सो निश्चय चारों फल पावे। अर्थ, हे सत्य रूप, सत्य के पालक आप ही सत्य हैं, आपकी जय हो। अनादिकाल से ही आप सत्य हैं, अंतर्यामी हैं। सच्चे हृदय से जो आपका भजन करता है, उसे चारों फल प्राप्त होते हैं। चौपाई, सत्य शपथ गौरीपति कीन्ही, तुमने भक्ति ही सब सिद्धि दीन्ही। ज्ञान हृदय दो ज्ञान स्वरूपा, नमो नमो जय जगपति भूपा। अर्थ, इसी सत्य की शपथ भगवान शंकर ने की, जिससे आपने उन्हें भक्ति के साथ साथ सब सिद्धियां भी दी। हे ज्ञान स्वरूप, हमारे हृदय को भी ज्ञान दो। हे जगपति, हे ब्रह्मांड के राजा, आपकी जय हो, हम आपको नमन करते हैं। चौपाई, धन्य धन्य तुम धन्य प्रतापा, नाम तुम्हार हरत संतापा। सत्य शुद्ध देवन मुख गाया, बजी दुंदुभी शंख बजाया। अर्थ, आपका प्रताप धन्य है, आप भी धन्य हैं प्रभु। आपका नाम सारे संतापों अर्थात सारे कष्टों का हरण कर लेता है। आप ही शुद्ध सत्य हैं, जिसे देवताओं ने अपने मुख से गाया था, जिसके बाद शंख की दुंदुभी बजी थी। चौपाई, सत्य सत्य तुम सत्य सनातन, तुम ही हो हमरे तन मन धन। या को पाठ करे जो कोई, ज्ञान प्रकटता के ओर होई। अर्थ, अनादिकाल से आप ही सत्य हैं। हे प्रभु, आप ही हमारा तन मन धन है। जो कोई भी इसका पाठ करता है, उसके हृदय में ज्ञान का प्रकाश होता है, अर्थात उसे सत्य का ज्ञान होता है।
चौपाई, आवागमन मिटे तिहि केरा, सत्य वचन माने शिव मेरा, और आस मन में जो होई, मनवांछित फल पावे सोई। अर्थ, उसका आवागमन मिट जाता है। भगवान शिव भी मेरे इस वचन को सत्य मानते हैं। यदि और कोई इच्छा उसके मन में होती है तो इच्छानुसार फल प्राप्त होते हैं। चौपाई, तीनहु काल ध्यान जो ल्यावे, तुलसी दल अरु फूल चढ़ावे, साग पत्र सो भोग लगावे, सो नर सकल सिद्धता पावे। अर्थ, जो कोई भी तीनों काल प्रभु का ध्यान लगाता है, प्रभु को तुलसी दल व फूल अर्पण करता है, साग पत्र से भोग लगाता है, उसे सारी सिद्धियां प्राप्त होती हैं। चौपाई, अंत समय रघुबरपुर जाए, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाए, श्री हरिदास कहे अरु गावे, सो बैकुंठ धाम को पावे। अर्थ, अंतिम समय में वह रघुबरपुर अर्थात स्वर्गलोक में गमन करता है, जहाँ पर जन्म लेने से ही जीव हरिभक्त कहलाता है। श्री हरिदास भी गाते हुए कहते हैं वह बैकुंठ धाम को प्राप्त करता है। दोहा, 7 दिवस जो नेम कर पाठ करे चित लाया, हरिदास हरि कृपा से अवसी भक्ति को पाए। राम चालीसा जो पढ़े राम चरण चित लाया, जो इच्छा मन में करे सकल सिद्ध हो जाए। अर्थ, यदि कोई भी 7 दिनों तक नियम पूर्वक ध्यान लगाकर पाठ करता है तो हरिदास जी कहते हैं कि भगवान विष्णु की कृपा से वह अवश्य ही भक्ति को पा लेता है। राम के चरणों में ध्यान लगाकर जो कोई भी इस राम चालीसा को पढ़ता है, वह जो भी मन में इच्छा करता है वह पूरी होती है। हमारे इस वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर, फॉलो जरूर करें। जय श्री राम।